अगर आपको भी रात में उठ के खाने का शौक है ना, जैसे टैंगी टमाटो चटपटा, तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। तो इस बॉक्स में निकले हैं 5 पैकेट। तो ये है रागी चिप्स। तो वैसे तो देखो, मेरे को ओट्स, रागी, दलिया ये सब खाने का बिल्कुल शौक नहीं है, लेकिन अगर ऐसी चटपटी चीजें मिल जाए ना तो हर कोई खाएगा। और जो ये दूसरा पैकेट है, ये है बिग भाकड़ बड़ी। तो ऐसी चीजें ना मुझे सिर्फ चाय के साथ ही पसंद है। तो ये है ओट्स चिप्स पेरी पेरी मसाला की। पेरी पेरी मसाला की तो मुझे सिर्फ फ्रेंच फ्राई ही पसंद है। ये भी ठीक है, इसका भी टेस्ट अच्छा है। और ये है किनुआ मसाला पफ्स। इसका जो टेस्ट है वो है टेंगी टमाटो। अच्छा टेस्ट है इसका। अगर आपको ऐसे समझ नहीं आ रहा ना कि इसका टेस्ट कैसा है, तो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे ब्लू कलर के ओएस आते हैं ना, बस उसका टेस्ट बिल्कुल वैसा ही है। और ये है सोया कॉर्न चिप्स। अब वो तो मुझे नहीं पता है कि कौन सोया है, लेकिन ये चिप्स है, ये तो मुझे पता है। तो इसकी भी शेप बिल्कुल वैसी है जैसे अब तक की 3 पैकेटों की थी। तो मैं आपको सब एक प्लेट में रखकर दिखा देती हूँ। मुझे जो पसंद आया वो है मसाला पफ और ओट्स चिप्स पेरी पेरी। 4 बजे की भूख का मैंने समाधान निकाल दिया है।